हेलो फ्रेंड्स, आंचल हियर एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए लेकर आ रही हूँ क्रंची सोया पुलाव स्पेशली फॉर बिगनर्स। बहुत जल्दी बनता है और बहुत ज्यादा टेस्टी होता है। न्यूट्रीला का क्रंची फ्लेवर इस पुलाव में बहुत अच्छा लगता है। सो आई पर्सनली लाइक दिस पुलाव। आई होप आपको भी ये बहुत पसंद आने वाला है। इफ यू फाइंड माई रेसिपीज यूजफुल, बी अ पार्ट ऑफ आंचल्स कुकबुक फैमिली. Do subscribe the channel and press that bell icon so that whenever I upload a video, you always get notified. Also, if you like this recipe, give it a thumbs up. It really motivates me. So, let's get started. क्रिस्पी सोया पुलाव के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ अराउंड 300 ग्राम्स ऑफ कुक्ड राइस। मैंने इसे ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं किया और आप देख सकते हैं इसके दाने ऐसे खिले खिले हैं। हाफ कप सोया चंक्स, इन्हें बिल्कुल भी भिगोए ना। 2 मीडियम साइज के प्याज ऐसे लंबे शेप में कटे हुए। गार्लिक पेस्ट, 1 टीस्पून जीरा, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और 3 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल। सबसे पहले कढ़ाई में मैं 3 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डाल रही हूं। जब ये अच्छा गर्म हो जाए, गैस का फ्लेम लो कर लें और मैं इसमें ये सोया चंक्स मिला रही हूं। इन्हें ब्राउन होने तक फ्राई कर लें। तेल काफी गर्म है तो गैस का फ्लेम लो ही रखें, अदरवाइज ये जल सकते हैं। देखिए इसका कलर ब्राउन हो गया है। इससे ज्यादा इसे बिल्कुल भी ना पकाएं, अदरवाइज ये जल जाएंगे। अब मैं इन्हें निकाल के अलग रख लूंगी। अब हम सेम कढ़ाई में ये जीरा मिला लेंगे। जैसे ये हल्का भुन जाए, इसमें प्याज मिला लेंगे। लाइट ब्राउन होने तक भून लें इसे भी। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम कर लिया है। प्याज के लाइट ब्राउन होने के बाद मैं इसमें गार्लिक पेस्ट मिला लूंगी। भून ले इसे भी ब्राउन होने तक। प्याज और लहसुन के ब्राउन होते ही मैं इसमें मिला रही हूं ये लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक। मिला ले सारी चीजों को। मसालों के भुनने के बाद मैं इसमें मिला रही हूं ये फ्राइड सोया चंक्स। मिला लें इसे भी। सी दिस लुक सो गुड। अब मैं इसमें ये बॉइल्ड राइस मिला रही हूं। मिक्स कर लें इसे सारी चीजों के साथ। आप देख सकते हैं पुलाव कितना अच्छा लग रहा है, यानी खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी है। सो हमारा क्रिस्पी सोया पुलाव बनकर के रेडी है। अब इसे जल्दी से सर्व कर लेते हैं। और ये हमारा डिलीशियस क्रिस्पी सोया पुलाव बनकर के रेडी है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है और क्रंची सोया का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा लगता है। तो एक बार तो इसे डेफिनेटली ट्राई करना जरूर बनता है। इवन इसे बिगनर्स भी बना सकते हैं बिना किसी झंझट के और बहुत झटपट रेसिपी है। इसे रायते के साथ सर्व करें। मुझे उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा और अपने फीडबैक मेरे साथ जरूर शेयर करें। मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए ईट हेल्दी, स्टे हेल्दी, एंजॉय, बाय बाय।